दोस्तों, ये आदमी अपनी पत्नी के साथ पतंग उड़ा रहा होता है। तभी इसके पास एक पत्थर आता है और वो देखता है तो उसके दोस्त पार्टी करने के लिए बुला रहे होते हैं। तभी वो आदमी कैंची की मदद से अपने पतंग काट देता है और अपनी बीवी से कहता है, रुको मैं उसको पकड़ के लाता हूँ, और वो भाग जाता है। लेकिन तभी वो पतंग उसकी बीवी के पास जाकर गिर जाता है। फिर वो आदमी और उसके भी दोस्त जाते हैं और खन कर शराब निकालने की कोशिश करते हैं। तभी गलती से शराब पूरा टूट जाता है और वो खराब हो जाता है। तभी उसका दोस्त कहता है, चलो इस फल को खाया जाए। फिर वो उस फल को खाते हैं, लेकिन उनका पेट खराब हो जाता है। तभी खेत का मालिक आने लगता है तो जल्दी जल्दी से वो भाग जाते हैं। फिर वो एक बूढ़ी औरत के पास जाते हैं, लेकिन तभी उस आदमी की बीवी वहाँ पर आ जाती है और वो उनको मारने वाली होती है। लेकिन तभी वो बूढ़ी औरत इनको बचा लेती है। तो दोस्तों, ये लोग आज बाल बाल बच गए, तो इनके लिए एक लाइक जरूर बनता है।